हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक और नई वीडियो। तो ये प्लेटिना को हमने ओपन कर रखा है फ्रेंड्स। इसमें कुछ टाइम पहले क्लच प्लेट डाली गई थी फ्रेंड्स, बट इसकी प्रॉपर तरीके से ना तो सफाई की गई है और इसके नट को भी इस तरह से छेनी और हथौड़े के साथ ओपन किया है। तो मैकेनिक भाइयों से भी रिक्वेस्ट है कि प्रॉपर टूल रखिए और उनके साथ काम कीजिए, ना कि इस तरह से ओपन करें। और गंदगी देख लीजिए इसमें किस तरह की गंदगी है। तो सफाई के साथ काम करें, इससे आपकी ही मार्केट बढ़ेगी और कस्टमर को भी अच्छा लगेगा। तो ये देख लीजिए किस तरह से इनको ओपन किया गया है। तो अच्छे ढंग से काम करें। धन्यवाद।